हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं समीर नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। हमारी हर अदा का आईना तुमसे है, हमारी हर मंजिल का रास्ता तुमसे है। हमारी हर अदा का आईना तुमसे है, हमारी हर मंजिल का रास्ता तुमसे है। कभी दूर न होना हमारी जिंदगी से, कभी दूर न होना हमारी जिंदगी से। हमारी हर खुशी का वास्ता तुमसे है, हमारी हर खुशी का वास्ता तुमसे है।